इस वीडियो में जो हम चीज़ डिस्कस करेंगे दैट विल बी स्ट्राइडर एंड कंजेनाइटल डिजीजेज ऑफ लैरिंग्स। ठीक है, पहले स्ट्राइडर को डिस्कस करते हैं एंड देन वी विल मूव ऑन टू कंजेनाइटल डिजीजेस। तो स्ट्राइडर क्या है? बेसिकली इट इज़ नॉइजी रेस्पिरेशन या फिर नॉइजी ब्रीदिंग प्रोड्यूस्ड बाय टर्बुलेंट एयर फ्लो। ठीक है, अब जो स्ट्राइडर है वो या तो इंस्पायरेशन के वक्त हमें मिल सकता है या तो एक्सपायरेशन के वक्त हमें मिल सकता है, या फिर हमें दोनों इंस्पायरेशन एंड एक्सपायरेशन के वक्त मिल सकता है, जिसको बोलते हैं बाइफेजिक। ठीक है, इंस्पायरेशन के वक्त जब हमें मिलेगा तो वो हमारे पास अपर पार्ट ऑफ द रेस्पिरेटरी सिस्टम में होगा, जिसमें हमारे पास फेरिंग्स आ जाता है एंड हमारे पास आ जाता है क्या कहते हैं इसको, लैरिंग्स का ऊपर वाला हिस्सा, सुप्राग्लॉटिक लैरिंग्स। ठीक है, अगर इन दोनों हिस्सों में मसला है तो फिर वो इंस्पायरेटरी किस्म का स्ट्राइडर होगा, इंस्पायरेशन में हमें मिलेगा। दूसरा है कि एक्सपायरेटरी, तो वो लोएस्ट एक्सट्रीम्स ऑफ दी क्या कहते हैं इसको, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में मिलेगा, जिसमें हमारे पास थोरेसिक ट्रेकिया आ जाती है एज वेल एज हमारे पास ब्रोंकाई आ जाते हैं, प्राइमरी एंड सेकेंडरी ब्रोंकाई। ठीक है, टर्शरी वाले क्यों नहीं? क्योंकि वो इतने छोटे होते हैं कि उसमें फिर हवा का इतना वो हमें इतना मिलता नहीं है। ऑल्दो वीजेस वगैरह मिल सकते हैं, लेकिन वो फिर अलग ही कहानी है, और स्टेथोस्कोप से हमें सुनना पड़ेगा उसका। खैर एनीवेज, फिर हमारे पास बाइफेजिक आ जाता है। बाइफेजिक जो होता है वो बेसिकली इन दोनों के दरमियान का हिस्सा जो रहेगा। कौन सा हिस्सा? जो ग्लॉटिक लैरिंग्स है, ठीक है, उसके अलावा सबग्लॉटिक लैरिंग्स है एज वेल एज सर्वाइकल ट्रेकिया है। तो इन तीन चीज़ों के जो लीजन्स होंगे, लीजन्स तो नहीं सुनना, ऑब्स्ट्रक्टिव लीजन्स जो होंगे वो करवाएंगे हमारे पास स्ट्राइडर बाइफेजिक वाला, जो इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन दोनों में हमारे पास होता है। ठीक है, ये तो हो गई इसकी बेसिक वो इंट्रोडक्शन। फिर इसकी इटियोलॉजी पर आ जाते हैं। इटियोलॉजिकली स्ट्राइडर इज डिवाइडेड इनटू कंजेनाइटल स्ट्राइडर्स, जो हमें बच्चों में मिलेंगे ऑब्वियसली, और अक्वायर्ड स्ट्राइडर। ठीक है, जो बच्चों में भी मिल सकता है, बड़ों में भी मिल सकता है। कंजेनाइटल स्ट्राइडर्स जो है हमारे पास, जो हम आगे चल के भी डिस्कस करेंगे, जो कंजेनाइटल डिजीज़ होते हैं लैरिंग्स के। ठीक है, उसमें हमारे पास लैरिंजियो मलेशिया वगैरह आ जाएगा। ठीक, लैरिंजियल वेब्स आ जाएंगे, सबग्लॉटिक स्टेनोसिस आ जाएगी। ठीक है, वोकल कॉर्ड पैरालिसिस आ जाएगी, या फिर टंग एबनॉर्मलिटी हो गई, जॉ एबनॉर्मलिटी हो गई। ठीक है, ये क्या है? कंजेनाइटल कॉजेज ऑफ स्ट्राइडर। अक्वायर्ड कॉजेज में हमारे पास इज डिवाइडेड इनटू टू, एक एफिब्राइल दैट इज़ नॉन इन्फेक्टिव कॉजेज, और दूसरे फिब्राइल कॉजेज जो इन्फेक्टिव कॉजेज होते हैं। एफिब्राइल में या तो कोई फॉरेन बॉडी ने ऑब्स्ट्रक्ट कर लिया होगा, या फिर टॉन्सिल्स जो होते हैं हमारे पास वो फेरिंग्स में होते हैं, तो वो टॉन्सिलर हाइपरट्रॉफी हो गई, तो उस वजह से स्ट्राइडर आना शुरू हो गया। या तो फिर एडीमा हो गया ऑफ एनी लेवल, जहाँ पर भी हो सकता है। ठीक है, इंजरी हो गई किसी हिस्से की एट एनी लेवल ऑफ द रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट। ठीक है, पेपिलोमा फॉर्मेशन हो गई। पेपिलोमा बेसिकली प्रोजेक्शन होती है, तो फिर वो ब्लॉकिंग वगैरह करवा सकती है, ऑब्स्ट्रक्शन करवा सकती है। ठीक है, फेब्राइल में हमारे पास क्या होता है? इन्फ्लेमेशन हो रही होती है, इन्फ्लेमेशन ऑफ लैरिंग्स, जिसको हम बोलते हैं लैरिंजाइटिस। इन्फ्लेमेशन ऑफ द सुप्राग्लॉटिक रीजन ऑफ द लैरिंग्स, जिसको हम बोलते हैं सुप्राग्लॉटाइटिस। ऑल्सो नोन एज एपिग्लॉटाइटिस। ठीक है, लैरिंजियोट्रेकियल ब्रोंकाइटिस भी होता है, डिप्थेरिया, लैरिंजियल डिप्थेरिया भी होता है। ये सारे जो भी है हम डिस्कस करेंगे इन फ्यूचर वीडियोस, राइट। फेब्राइल वाले जो है वो फ्यूचर वीडियो में उसकी अलग से आएगी। उसके अलावा दूसरे भी कॉजेज होते हैं, जैसे रेट्रोफेरेंजियल एब्सेस हो गया, इन्फेक्शियस मोनोन्यूक्लियोसिस हो गया, पेरिटॉन्सिलर एब्सेस हो गई, क्विंजी जिसको कहते हैं हम लोग। ठीक है, तो ये हमारे पास कॉजेज़ आ गए जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से हमारे पास रिलेटेड होते हैं। अब रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अलावा भी कुछ जगहें होती हैं जहाँ से स्ट्राइडर बेसिकली अराइज हो सकता है, जैसे नोज़ में कोइनल एट्रीजिया अगर हो जाए। अब उसूलन दिस इज पार्ट ऑफ रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, बट
मेरे कहने का मकसद ये था कि ये जो ट्यूब है हमारा, लाइक लैरिंग्स फेरिंग्स वगैरह की जो कंटिन्यूशन है, उससे हटाकर भी कोई ऐसे मसले होते हैं जो हमारे पास स्ट्राइडर क्रिएट कर सकते हैं। जैसे नोज़ में कोइनल एट्रेसिया हो गया, टंग के मसले हमारे पास मैक्रोग्लॉसिया हो गया, या फिर डर्मोइड सिस्ट एट द बेस ऑफ टंग हो गया। ठीक है, मैंडिबल में हमारे पास माइक्रोनेथिया वगैरह होगा, मैंडिबल की साइज़ या जॉ की साइज छोटी है। ठीक है, ये टंग और मैंडिबल वालों में ये होता है कि टंग फॉल बैक हो जाती है, तो फिर उस वजह से ऑब्स्ट्रक्शन वगैरह होती है। ठीक है, तो ये हमारे पास आ गए। ये 3 और भी रीजंस हो सकते हैं फॉर स्ट्राइडर। अब स्ट्राइडर की मैनेजमेंट में हमारे पास सबसे पहले उसकी लेनी पड़ेगी हिस्ट्री में उसकी ऑनसेट देखना है, सडन ऑनसेट है या क्रॉनिक ऑनसेट है, कब से है, ये सारी चीज़ें, ड्यूरेशन देख ली। ठीक है, रिलेशन विथ फीडिंग देख ली, अगर फीडिंग के साथ रिलेशन है तो देयर कुड बी लाइक सम क्लेफ्ट्स वगैरह या सब कुछ हो सकता है। साइनोटिक एपिसोड्स हैं या नहीं है, अगर साइनोटिक एपिसोड्स है तो फिर हमें एयरवे मेंटेनेंस का भी कोई चक्कर करना पड़ेगा, क्योंकि अगर उसको साइनोटिक एपिसोड या साइनोटिक स्पेल्स आ रहे हैं तो फिर वो मसला हो सकता है। ठीक है, एस्पायरेशन ऑफ फॉरेन बॉडी का पूछ लिया, लेरेंजियल ट्रॉमा का पूछ लिया, ये सारी हिस्ट्री में आ जाएगी। फिर इसकी फ़िज़िकल एग्जामिनेशन करेंगे हम लोग। फिज़िकल एग्जामिनेशन हमारे पास रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस के साइंस आएंगे, जिसमें हमारे पास रिसेशन हो जाती है ऑफ सुप्रास्टेनल नॉड्स, रिसेशन हो जाती है ऑफ इंटरकॉस्टल स्पेसेस। ठीक है, और उसके अलावा हमारे पास एसोसिएटेड कैरेक्टरिस्टिक्स विद स्ट्राइडर भी होते हैं, जैसे अगर नोज़ का मसला है या नेज़ोफेरिंग्स का मसला है तो स्नोरिंग विद स्ट्राइडर हो सकती है, या फिर हमारे पास अगर फेरिंग्स का मसला है तो मफिल्ड वॉइस भी हो सकती है। हॉट पोटैटो वॉइस अगर याद हो, क्विंजी में अक्सर हो रही होती है, क्विंजी में थी या पता नहीं, पैराफेरिनियल एब्सेस, वन ऑफ द इन्फेक्शियस लीजन्स ऑफ द टॉन्सिल्स में, टॉन्सिल्स के एरिया के अराउंड में हो रही थी वो। ठीक है, हॉट पोटैटो वॉइस होती है, डबल चेक कर लेना कहाँ पे हो रही थी। हॉर्स वॉइस अगर है तो फिर दैट्स प्रोबेबली लैरिंग्स का अपना मसला। ठीक है, वीज है तो फिर ये ट्रेकिया या ब्रोंकाई का मसला भी हो सकता है उस। ठीक है, तो स्ट्राइडर से अगर एसोसिएटेड फीचर है कोई तो फिर उससे हम लोग पता लगा सकते हैं कि कहाँ पर है। उसके अलावा स्ट्राइडर के ऑब्वियसली हम लोग कैरेक्टरिस्टिक से खुद लाइक इंस्पायरेटरी एक्सपायरेटरी उससे भी पता लगा सकते हैं कि कहाँ पर डिजीज़ है। फीवर है तो फिर दैट मीन्स इन्फेक्शस कॉज होगा। ठीक है, प्रोन पोजीशन, अब कुछ स्ट्राइडर्स ऐसे होते हैं जो प्रोन पोजीशन पे बेहतर हो जाते हैं, लाइक नहीं स्ट्राइडर नहीं रहता वो, तो वो कौन से स्ट्राइडर हैं। सबसे पहले मोस्ट इम्पॉर्टेंट वन इज़ दी लैरिंजियोमलेशिया, उसके अलावा माइक्रोनेथिया है, मैक्रोग्लॉसिया है। ठीक है, ये 3 हैं जो डिसअपियर हो जाते हैं व्हेन द पर्सन इज इन प्रोन पोजीशन, एंड दे वर्सन जब पर्सन होता है इन दी सुपाइन पोजीशन। ठीक है, उसके अलावा इन्वेस्टिगेशंस कौन सी होती हैं, इन्वेस्टिगेशंस में सीटी करवा दिया, एक्सरे करवा दिया, एंजियोग्राफी करवा दी, बिफोर द ऑपरेशन अक्सर करवा देते हैं। ठीक है, ईसोफेगस वगैरह, ईसोफेगोग्राम वगैरह देख लिया, फ्लेक्सिबल लेरेंजोस्कोपी कर दी, ये सारी चीज़ें हमारी इन्वेस्टिगेशन में आ जाती हैं। अब हम आते हैं टू दी अदर पार्ट ऑफ द वीडियो, दैट इज़ द कंजेनाइटल डिजीजेस ऑफ द लैरिंग्स। ठीक है, लैरिंग्स के जो कंजेनाइटल डिजीजेस हैं उनको हमने रीजन वाइज डिवाइड कर दिया है। ठीक है, सुप्राग्लॉटिक, ग्लॉटिक एंड सबग्लॉटिक। ठीक है, सुप्राग्लॉटिक जो होंगे उसमें हमारे पास आ जाएगा लैरिंजियोमलेशिया, ठीक है, लैरिंजियल सिस्ट एंड लैरिंजियोसील। ग्लॉटिस में हमारे पास आ जाएंगे लैरिंजियल वेब्स, एंड हमारे पास आ जाएंगे वोकल कॉर्ड पैरालिसिस। ठीक है, इन सब ग्लॉटिक में हमारे पास आ जाएगा सब ग्लॉटिक स्टेनोसिस एंड लैरिंजियो ईसोफेगल क्लेफ्ट। ठीक है, मेनली ये हो गया, उसके अलावा कुछ और भी होता है जैसे हेमेंजियोमास वगैरह हो गए, उनको भी थोड़ा सा देख लेंगे अगर टाइम मिला। स्टार्ट करते हैं लैरिंजियोमलेशिया से। लैरिंजियोमलेशिया इज़
मोस्ट कॉमन कंजेनाइटल एबनॉर्मेलिटी ऑफ लैरिंग्स। इसका दूसरा नाम हम कहते हैं कि इसका दूसरा नाम भी था, अच्छा वाला नाम था, कंजेनाइटल लैरिंजियल स्ट्राइडर कहलाता है ये, ठीक है, क्योंकि एक तो इसमें स्ट्राइडर ऑब्वियसली होगा एंड इट्स वन ऑफ द मोस्ट कॉमन कंजेनाइटल एबनॉर्मेलिटी ऑफ लैरिंग्स, ठीक है। तो इसलिए वो कंजेनाइटल लैरिंजियल स्ट्राइडर भी इसका नाम पड़ जाता है। इसमें बेसिकली क्या होता है, जो मलेशिया, इसमें होता ही है कि एक्सटेंसिव फ्लैसिडिटी हो जाती है ऑफ सुप्राग्लॉटिक पार्ट ऑफ द लैरिंग्स, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि वो जब वो ज़्यादा फ्लैसिड होगा ना, तो जब इंस्पायरेशन होगी तो हवा उसको बेसिकली लैरिंग्स के दूसरे ग्लॉटस वाले हिस्से में उसको बेसिकली धंसाने की कोशिश करेगी, क्योंकि जो चीज़ फ्लैसिड होती है ना वो हवा के ज़ोर से मूव कर सकती है, सही है। तो फिर उस वजह से जैसे ही सुप्राग्लॉटिक लैरिंग्स इतनी फ्लैसिड है, हवा इंस्पायर इन होगी तो वो लैरिंग्स के अंदर आना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो फिर इस वजह से क्या होगा कि स्ट्राइडर क्रिएट हो जाएगा। तो फिर मैंने अभी क्या बोला कि फ्लैसिडिटी की वजह से क्या होगा कि सक्ड इन ड्यूरिंग इंस्पायरेशन, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होगा, स्ट्राइडर होगा। अब ये जो स्ट्राइडर होता है, दिस इज ए हाई पिच स्ट्राइडर एंड इट इज़ क्या कहते हैं इसको, डिक्रीज्ड ऑन प्रोन पोजीशन, ऐसा हमने जो लास्ट टाइम डिस्कस किया था, ठीक है। उसके अलावा इट ऑल्सो इंक्रीज ऑन क्राइंग। तो ये 3-4 चीज़ें इसकी खास बात हैं। यूजुअली ये डिसअपियर हो जाते हैं 2 साल की उम्र में, उसके बाद ये लैरिंजियोमैलेशिया वाले मसले नहीं आते, सही है। उसके अलावा क्लिनिकली अगर हम इसकी एग्जामिनेशन करेंगे तो हमारे पास कुछ चीज़ें मिलेंगी हमें, वो इम्पॉर्टेंट है। एक तो कि हमारे पास फ्लैसिडिटी मिलेगी, फ्लॉपीनेस मिलेगी इन दी एरी एपिग्लॉटिक फोल्ड, ठीक है। उसके अलावा हमें एरेटनॉइड्स भी हमें फ्लॉपी मिलेंगे एंड हमें मिलेगी ओमेगा शेप्ड एपिग्लॉटिस, सही है। तो ये 3-4 चीज़ें हैं जो हमें मिल सकती हैं इन दी केसेस ऑफ लैरिंजियोमैलेशिया। उसके अलावा हमारे पास और भी चीज़ें मिल सकती हैं उसमें, लेकिन ये 3-4 उसकी मेन जो हमें डायरेक्ट लैरिंजियोस्कोपी वगैरह या वैसी लैरिंजियोस्कोपी में मिल सकती हैं। फिर हमारे पास आ जाती है इसकी ट्रीटमेंट में हम यूजुअली इसको, क्योंकि 2 साल में वैसे ही सही हो जाता है, तो हम कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट दे रहे होते हैं, लाइक इतना कुछ ज़्यादा खास कर नहीं रहे होते हैं उसमें। लेकिन अगर रेस्पिरेटरी ऑब्स्ट्रक्शन हो रही है तो फिर ट्रेकियोस्टोमी इज़ ऑब्वियसली अ मस्ट, ठीक है। स्टार्ट विथ कंजर्वेटिव, इतना कुछ करो नहीं, उसको ऑब्जर्व वगैरह करो, दवाई वगैरह देनी है कोई दे दो, उसकी सिम्टम रिलीफ करो। लेकिन अगर नीड पड़ जाए तो ट्रेकियोस्टोमी करनी पड़ेगी। और करेंटली क्या होता है कि हम लोग बेसिकली सुप्राग्लॉटोप्लास्टी करते हैं, ठीक है। तो फिर वो जो उसके फोल्ड वगैरह फ्लैसिड फोल्ड्स हैं उनको प्लास्टिक सर्जरी वाला सीन होगा उसमें, सही। तो सुप्राग्लॉटोप्लास्टी अब इसकी डेफिनेटिव ट्रीटमेंट हो गई है अगर नीड पड़ी तो, सही। देन वी हैव द लैरिंजियल सिस्ट एंड लैरिंजियोसील। लैरिंजियल सिस्ट बेसिकली क्या होता है, फ्लूइड फिल्ड स्वेलिंग होती है इन एरी एपिग्लॉटिक फोल्ड, ठीक है। तो फ्लूइड फिल्ड स्वेलिंग इन एरी एपिग्लॉटिक फोल्ड, सही है। यूजुअली ये इतना कोई ज़्यादा मसला नहीं करवाती, लेकिन कभी कभी ये होता है कि अगर ये ज़्यादा बड़ी हो जाए तो फिर ये रेस्पिरेटरी ऑब्स्ट्रक्शन करवा सकती है, ठीक है। तो ये रेस्पिरेटरी ऑब्स्ट्रक्शन तब करवाएगी जब सिस्ट ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, दैट्स ऑब्वियस। अब इसकी ट्रीटमेंट जो होती है, ट्रीटमेंट हम लोग या तो इंसिजन एंड ड्रेनेज करें, दैट इज़ टेम्परेरी ट्रीटमेंट है। अगर ट्रेकियोस्टोमी वगैरह कर रहे हैं तो इंसिजन एंड ड्रेनेज वगैरह हमने कर दी, ठीक है। तो यूजुअली अगर रेस्पिरेटरी ऑब्स्ट्रक्शन हो तो ट्रेकियोस्टोमी करी एंड सिम्टम्स को रिलीव करने के लिए हमने रीनल एस्पिरेशन वगैरह कर दी। लेकिन यूजुअली जो इसकी डेफिनेटिव ट्रीटमेंट है दैट इज़ डी रूफिंग ऑफ द सिस्ट। तो उसको बेसिकली सिरे से ही निकाल देते हैं सिस्ट को, या फिर एक्ससाइज कर देते हैं उसको,
विथ कार्बन डाइऑक्साइड लेज़र। तो ये इसकी डेफिनेटिव ट्रीटमेंट है लेरेंजल सिस्ट की। यूजुअली नीड नहीं पड़ती, लेकिन अगर रेस्पिरेटरी ऑब्स्ट्रक्शन हो रही है तो फिर नीड पड़ जाती है। देन वी हैव लेरेंजियोसील। ठीक है, लेरेंजियोसील जो होता है दैट इज़ डायलेशन ऑफ लेरेंजल सैक्यूल। ठीक है, लेरेंजल सैक्यूल बेसिकली इसकी कनेक्शन होती है विद दी मिडिल पार्ट ऑफ द लेरिंग्स, जो वेंट्रिकल अक्सर कहलाता है। तो ये बेसिकली सिक्रीशन सिक्रीट कर रहा होता है लेरेंजल सैक्यूल। ठीक है, इसमें अब अक्सर डायलेशन अगर हो जाती है तो फिर ये हमारे पास ऑब्स्ट्रक्शन वगैरह तो करवाएगा। और ये यूजुअली क्या होता है कि या तो ये कंजेनाइटल हो सकता है या फिर ये एक्वायर्ड हो सकता है। एक्वायर्ड यूजुअली ये ट्रम्पेट ब्लोअर्स वगैरह होते हैं, उनमें होता है। सही है, तो इसके फिर 3 टाइप्स होते हैं। या तो ये थायरोहाइड मेम्ब्रेन को लाइक पियर्स वगैरह नहीं करे, डिस्टर्ब नहीं करे, तो वो इंटरनल कराएगा। या फिर ये उसको डिस्टर्ब करे तो ये एक्सटर्नल कराएगा। या फिर ये दोनों साइडों से डायलेशन होना शुरू हो जाए तो फिर वो कंबाइंड या फिर मिक्स्ड कहलाता है। सही, तो ये लेरेंजियोसील हो गया हमारा। सिम्टम्स जो यूजुअली लेरेंजियोसील के होते हैं दैट इज़ हॉर्सनेस ऑफ वॉइस एंड डिस्निया, जो इंक्रीज होता है विथ क्राइंग। ठीक है, एंड यूजुअली ये जो होता है ये अक्सर एज आई सेड एक्वायर्ड भी हो सकता है, कंजेनाइटल भी हो सकता है। कंजेनाइटल इज़ वेरी रेयर, एक्वायर्ड फिर भी मोर कॉमन होता है। ट्रम्पेट वगैरह ब्लोअर्स हो गए, ये हो गए, मिल जाता है। डायग्नोसिस अक्सर सीटी से हो रही होती है, सीटी स्कैन वगैरह। एंड ट्रीटमेंट जो होती है इसकी डिपेंड्स ऑन द साइज़। यूजुअली एंडोस्कोपी प्रेफर करते हैं स्टार्टिंग में अगर छोटा है तो, लेकिन अगर उससे काम नहीं चल रहा तो फिर एक्सटर्नल एक्सीजन करनी पड़ती है। सही है, तो ये हमारे पास हो गए सुप्राग्लॉटिक रीजन के डिजीजेस। फिर हमारे पास आ जाते हैं ग्लॉटिस रीजन के डिजीजेस। तो हमारे पास आ जाता है उसमें वोकल कॉर्ड पैरालिसिस। वोकल कॉर्ड पैरालिसिस क्यों हो रही है? वोकल कॉर्ड पैरालिसिस इसलिए हो रही है क्योंकि बर्ड्स के दरमियान कोई ट्रॉमा आ गया है। अब वो ट्रॉमा कैन बी ड्यू टू ब्रीच या फिर फोर्सेप डिलीवरी। यूजुअली ये 2 रीजंस होते हैं। ठीक है, तो फिर इसमें हमारे पास उसके अलावा ऑब्वियसली एनॉमलीज ऑफ नर्वस सिस्टम वगैरह भी हो सकती है। अब ये डिपेंड करता है कि हमारे पास कितनी एक्सटेंट है उसकी पैरालिसिस की। यूनिलेटरल भी होता है, बायलेटरल भी होता है। इसमें हमारे पास स्ट्राइडर एंड होर्सनेस ऑफ वॉइस होती है यूजुअली। ठीक है, तो स्ट्राइडर होगी एंड होर्सनेस ऑफ वॉइस होगी। ठीक है, सेकंड मोस्ट कॉमन ऑफ कॉज ऑफ स्ट्राइडर है ये बिहाइंड लेरेंजियोमलेशिया। ठीक है, उसके अलावा और भी चीज़ें इसमें हमें मिल सकती हैं। एस्पायरेशन मिल सकती है, नमोनिया वगैरह मिल सकता है, डिस्फोनिया मिल सकता है। अब इसकी मैनेजमेंट जो होती है वो यूजुअली हमारे पास मल्टीपल चीज़ें हम लोग कर सकते हैं इसमें ट्रीटमेंट के तौर पे। कार्बन डाइऑक्साइड लेज़र होती है, कॉर्डोटॉमी होती है, एरेटेनॉइडेक्टमी होती है। सही है, तो ये 3 मेन ये हैं। उसके अलावा एरेटेनॉइडेक्टमी के डिफरेंट टाइप्स होते हैं, जिसमें ओपन हो गई, लेज़र हो गई, एरेटेनॉइडपेक्सी हो गई, ये सारी चीज़ें। अब हम तब करते हैं जब बायलैटरली वोकल फोल्ड्स की पैरालिसिस हो, वोकल कॉर्ड्स की पैरालिसिस हो। ठीक है, फिर हमारे पास आ जाता है लेरेंजल वेब्स या लेरेंजल स्टेनोसिस भी कहलाता है अक्सर, लेकिन लेरेंजल वेब्स इज दी अप्रोप्रिएट वर्ड। ठीक है, लेरेंजल वेब्स जो होते हैं दैट इज़ फेलियर ऑफ रिकैनलाइजेशन ऑफ लेरिंग्स। उसूलन तो ये कहीं भी हो सकते हैं, लेकिन ग्लॉटिस में सबसे ज़्यादा होते हैं। ठीक है, इसके 4 ग्रेड्स होते हैं, 1, 2, 3 एंड 4, डिपेंडिंग ऑन दी कितना परसेंटेज आपका वो वेब्ड है। तो 35% और लेस इज़ 1, 35 to 50 इज़ 2, 50 to 75 इज़ 3, 75 to 90 इज़ 4। ठीक है, ऑब्वियसली सिवियरिटी उतनी ज़्यादा होगी जितना टाइप बढ़ता जाएगा। ठीक है, इसमें यूजुअली सिम्टम्स में हमारे पास डिस्फोनिया वगैरह या एफोनिया हो जाता है, वीक क्राई होती है, एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन होती है।
ठीक है, एफोनिया इज़ बेटर टू से, एंड वीक क्राई होती है। ठीक है, ट्रीटमेंट जो होती है इसकी इट डिपेंड्स कि कितना सीवियर है। यूजुअली इन दोनों में हम लोग नाइफ कर रहे होते हैं या फिर कार्बन डाइऑक्साइड लेज़र कर रहे होते हैं। ठीक है, एंड वाले दोनों में हम लोगों को यूजुअली लेरेंजोटोमी करनी पड़ती है। ठीक है, या फिर एक्सिजन वगैरह करनी पड़ती है यूजिंग दी लेरेंजोफिशर टूल। तो ये हमारे पास ट्रीटमेंट ऑप्शन आ जाते हैं इसके। देन वी हैव दी सबग्लॉटिक में हमारे पास आ जाते हैं। तो सबग्लॉटिक में हमारे पास दो हैं, देयर इज़ सबग्लॉटिक स्टेनोसिस एंड देन देयर इज़ दी लेरेंजोइसोफेगल क्लेफ्ट। अब सबग्लॉटिक स्टेनोसिस जो है वो उसमें क्या होता है कि क्रीकॉइड कार्टिलेज की थिकनिंग हो जाती है। ठीक है, तो सबग्लॉटिक स्टेनोसिस में किसकी थिकनिंग है? तो क्रीकॉइड कार्टिलेज की, जिसकी वजह से उसका जो ल्यूमेन होता है नैरो हो जाता है। यूजुअल ल्यूमेन जो होता है दैट इज़ 4.5 to 5.5 mm, इसमें हमारे पास हो जाता है 4 mm से कम। ठीक है, दिस इज़ इन फुल टर्म। एंड अगर प्रीमेच्योर की बात करें तो 3.5 mm नॉर्मल होता है, एंड इसमें हमारे पास 3 mm से भी कम हो जाता है। ये यूजुअली एसिम्प्टोमेटिक होता है, लेकिन रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के बाद एडीमा जब डेवलप होता है तो फिर ये स्ट्राइडर एंड डिस्निया करवाता है। सही है, तो इसके सिम्टम्स हमेशा रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के बाद ही आएंगे। ठीक है, फिर इसके भी हमारे पास ग्रेड्स आ जाते हैं या स्टेजेस आ जाते हैं, जैसे लेरेंजियल वेब्स में थे, इसके थोड़े से अलग हैं। इसमें परसेंटेजेस नहीं, इसमें एरिया इन्वॉल्व है। ठीक है, अगर 1 सेंटीमीटर से कम है एरिया इन्वॉल्व तो फिर वो स्टेज 1 है। अगर 1 सेंटीमीटर से ज़्यादा है तो वो स्टेज 2 है। ठीक है, स्टेज 3 जो होता है वो सब ग्लॉटिक और ट्रैकियल लीजन्स होते हैं जो ग्लॉटिस को इन्वॉल्व नहीं करते, और अगर ग्लॉटिस इन्वॉल्व है तो फिर वो स्टेज 4 कहलाता है। ठीक है, अब अगर ग्रेड 1 और ग्रेड 2 है तो फिर उसमें हमारे पास कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट होती है, और अगर ट्रीटमेंट करनी भी है तो एंडोस्कोपी वगैरह या कार्बन डाइऑक्साइड लेज़र वगैरह ये होती है। और ग्रेड 3 एंड ग्रेड 4 में ओपन सर्जरी हो रही होती है। ठीक है, तो कंजर्वेटिव एज वेल एज हमारे पास कौन सी दूसरी चीज़ आती है? कार्बन डाइऑक्साइड या फिर एंडोस्कोपी। ठीक है, फाइनली वी हैव लेरेंजोइसोफेगल क्लेफ्ट। ये बेसिकली हमारे पास होता है ड्यू टू फेलियर ऑफ फ्यूजन ऑफ क्रीकॉइड लैमिना। सही है, इसमें हमारे पास हमें मिलेगा एस्पायरेशन मिलेगी, क्योंकि इसोफेगस और लैरिंक्स के बीच में कम्युनिकेशन हो गई है। न्यूमोनाइटिस मिलेगी क्योंकि एस्पायरेटेड फ्लूइड फिर इन्फ्लेमेशन करवाएगा। कफिंग, चोकिंग एंड साइनोसिस एट टाइम ऑफ फीडिंग। ठीक है, ये हमारे पास लेरेंजोइसोफेगल क्लेफ्ट की प्रेजेंटेशन होती है अक्सर। ठीक है, ट्रीटमेंट क्या है हमारे पास यूजुअली हम लोग स्मॉल क्लेफ्ट में कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट कर रहे होते हैं। अगर वो नहीं हो तो फिर सर्जिकल रिपेयर होता है इसमें। ठीक है, तो स्टार्ट विद कंजर्वेटिव, अगर वो नहीं हो तो सर्जिकल होगा। सर्जिकल में हम लोग स्टार्ट विद जेल फोम इंजेक्शन होती है, वो लगा देते हैं, तो फिर उससे फिर क्लेफ्ट जो होता है बंद हो जाता है, या फिर ग्राफ्टिंग करवा सकते हैं। ठीक है, या फिर एंड यूजुअली वो एंडोस्कोपिक अप्रोच से हो रही होती है ग्राफ्टिंग इसकी। सही है, तो ये हो गया हमारे पास कंजेनाइटल डिजीजेस एज वेल एज स्ट्राइडर कंप्लीट।